क्या आपकी वॉशिंग मशीन से भी बदबू आती है? कपड़े धुलकर भी गंदे लगते हैं? असल वजह मशीन के अंदर जम चुकी गंदगी है। लेकिन टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसका एकदम आसान और ढांसू समाधान है। वॉशिंग मशीन क्लीनर टैबलेट। बस 3 टैबलेट डाले, मशीन खुद ही अंदर से डीप क्लीन हो जाती है। इसका पावरफुल फॉर्मूला ड्रम हो, पाइप हो या हीटर, हर जगह की जमी पुरानी गंदगी तक को साफ कर देता है। और सबसे बड़ी बात, सिर्फ 15-20 मिनट में बदबू गायब, मशीन चमकदार नई जैसी। मशीन को सालों साल स्मूथ चलाना है, हर हफ्ते सिर्फ 3 टैबलेट डाल दो बस। अगर प्रोडक्ट का लिंक चाहिए तो अभी कमेंट में हाय लिखे, लिंक सीधा आपके डीएम में आ जाएगा। और सुनिए, साथ में 10 पीस लॉन्ड्री बॉल्स बिल्कुल फ्री।